हेलो दोस्तों, मैं श्रीलंका कुमार बोल रहा हूँ। ये मेरे पास एक देखिए एक स्पीकर का सेट बनने के लिए आया है। यामाहा लिखा हुआ है। सिर्फ ये मेन बोर्ड, ट्रांसफार्मर और ऑडियो एम्पलीफायर है। इसमें स्पीकर से धुआं दे दिया था, तो मैं आप ये देख सकते हैं किस तरह का चूहा इस पर हाल किया हुआ है, पूरी तरह शॉर्ट कर दिया है। मैं इसे अभी पूरी तरह खोला नहीं हूँ, इसी में निकालूंगा। पहले ये सब मैं साफ़ कर देता हूँ, उसके बाद फिर देखता हूँ मेरा प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। तो मुझे आईसी भी चेंज ना करना पड़े, क्योंकि लाइन देने के बाद बूफर में से धुआं निकलता है। ये इसका बूफर का तार है, और ये इसका ये ट्यूटर का तार है, और ये लाइट का तार है। तो मैं इसमें एक बार पहले ये सबको सफाई कर लेता हूँ। उसके बाद मैंने दोस्तों इसे अभी कंप्लीट किया है। मैं आपको इसे इसका ग्रिड सुना रहा हूँ। ये देखिए, मैं इस पर ये देखिए साउंड, इसका आवाज़ आ रहा है। ये इसका साउंड का आवाज़ है जो आप सुन सकते हैं। ये इसका हो गया है। और आप देखिए, मैंने उस जगह को पूरा क्लीन कर दिया है। जो जंपर वगैरह पे चूहा जो जिस तरह का हरकत किया था, तो मैं आपको इस तरफ से पीसीबी दिखा देता हूँ। वो देखिए, पीसीबी अभी मैंने जंपर लगा दिया है। इधर से जो 3 जंपर मैंने कबाड़ा था, वो आप देख सकते हैं। जो मैंने देखिए वहाँ 3 जंपर लगा दिया। ऊपर से मैंने नीचे से जंपर जो था वो कबाड़ दिया है। उस पर चूहा पेशाब कर रखा था, तो मैंने उसको ऊपर से लगा दिया है। और मेरा शेड पे ऑडियो आ चुका है, लेकिन मैंने इधर से जंपर कबाड़ा है। 3 जंपर था। मैंने यहाँ से जंपर कबाड़ के मैंने नीचे से लगा दिया है। और इस आईसी का मैं नंबर आपको बता देता हूँ। इस आईसी का नंबर है LM3886। इस आईसी का नंबर है। ये 2 आईसी लगा हुआ है। मैं इसे भी आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, LM3886TF ये आईसी का नंबर है दोस्तों। इसमें कस्टमर का क्या नाम था कि लाइन देते के साथ बूफर से धुआं निकल रहा था। देखिए, अभी चूहा भी इसमें इस तरह का देखिए मेन लाइन काटा हुआ है। मैं इसे भी चेंज कर देता हूँ, लेकिन सेट मेरा बिल्कुल ओके हो गया है। ये यामाहा का था, देखिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। थैंक यू।